Namaste friends, how are you? I hope all are fine and I hope you guys are watching my videos, okay? Fine. So today is also, first of all, welcome to the kitchen treasure. एंड आज भी मैंने अपने किचन से कुछ ट्रेजर है जो मैं आप सबको बताना चाहती हूँ विच इज़ वेरी इफ़ेक्टिव एंड यूजफुल फॉर किड्स एज वेल एज फॉर एल्डर पीपल. छोटे से लेके बड़ों के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है. एंड दिस इज़ अ मेडिसिन विच इज़ यूज फॉर कॉमन कोल्ड एंड कफ. ओके. और एक बात, बड़े तो ये खा लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, बट बच्चों को खिलाना बहुत मुश्किल होता है. बिकॉज मेरे घर पे एक बच्चा है, मेरा बेटा है 10 साल का, उसको मुझे खिलाने के लिए बहुत बहुत ये होता है, प्रॉब्लम होता है. क्योंकि जो मैं इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ दैट इज़ अ जिंजर पाउडर. आई विल शो यू. ये जो सूखा जिंजर होता है, ड्राई जिंजर हमको मिलता है दुकान में, शॉप में, वो ड्राई जिंजर ले लो. वो ड्राई जिंजर लेकर घर में उसको पाउडर कर लो ग्राइंडर में. टेक 1 tablespoon ginger powder, add 1 tablespoon of honey, mix it, just mix it. See, you can see ये मिक्स करने के बाद ऐसे हो जाता है. That's it. Ginger powder and honey. This is the only 2 ingredient which you need for cold and cough. और ये आप बच्चों से लेके बड़े भी ले सकते हो. अगर आपको बहुत ज़्यादा कोल्ड है तो आप दिन में 2-3 बार दे उनको. ओके. अब ये मैं अपने बेटे को खिलाती हूँ, बुलाती हूँ मैं उनको. कम आदि. He is my son. He is having common cold now, so I'm giving him now. See. और इतना ही नहीं है, इसके बाद ये खाने के बाद इसके ऊपर हमको वार्म वाटर पीना है तो ही इसका फ़ायदा होगा दोस्तों. ठीक है. सो गर्म पानी भी आप देना और पीना भी. अगर आप खुद ले रहे हो तो प्लीज़ आप भी इसके ऊपर गर्म पानी पीना. बच्चों को दे रहे हो तो उनको भी गर्म पानी पिलाना. इससे क्या होगा, उनके अंदर, क्योंकि जिंजर जो है इट इज़ अ हीट, तो ये अंदर जाके पूरा कोल्ड कफ जो है जम जाता है और ऊपर से पानी पीने के बाद जो है वो पिघल जाता है कफ, और उनको बहुत रिलीफ मिलता है. सोते वक्त भी जो खांसी, कफ की वजह से हमें खांसी होती है, ज़ुकाम होती है और हमको एक साउंड स्लीप नहीं मिल पाता है, तो इससे जो है आपको बहुत ही आराम मिलेगा दोस्तों. सो प्लीज़ ट्राई करें, प्लीज़ ट्राई करो. ओके. ट्राई करो. और ये अगर ज़्यादा कोल्ड है तो दिन में 2-3 बार देना है. अगर नॉर्मल कोल्ड है तो 1 टाइम इज़ ओके. एंड दोनों का रेशियो जो है 1 tablespoon जिंजर पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर, and 1 tablespoon honey. Mix it properly and then you can have it with warm water. So guys, friends, please ये ट्राई करना अपने किचन में. ये घर का नुस्खा है, प्लीज़ ट्राई करना और प्लीज़ मुझे बताना कि वॉज इट यूजफुल और नॉट. Again, I'll see you with more treasure from my kitchen. Bye. Love you. And thanks for your love and support. And thanks for watching. Love you all. Good night. Bye-bye.